दोस्तों बाइक तो हम सभी के घर में होती है और मुझे और आपको उसकी राइड लेने में मजा भी आता है, पर क्या आपने कभी सोचा है कि उस कमाल की मजेदार बाइक का आविष्कार किसने किया, कहाँ किया और वो कैसे दिखती थी? अगर नहीं पता तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों बाइक का आविष्कार किया जर्मन इन्वेंटर गॉडीलेफ डेलिमर विलियम मेबैथ ने 1885 में, जो कि कुछ ऐसी दिखती थी। हालांकि ये बाइक कॉमर्शियली सेल नहीं की गई थी। कॉमर्शियली सेल की जाने वाली पहली बाइक थी हिंडरबैंड एंड वॉल्क्यूलर, जो कि कुछ ऐसी दिखती थी। दोस्तों अगर इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो तो वीडियो